ओके सो यो व्हाट इज़ अप गाइस, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे हो गए और मस्त हो गए। तो आज की इस वीडियो में हम लोग दिखाने जा रहे हैं आपको प्योर राइडिंग साउंड ऑफ रॉयल एनफील्ड क्लासिक 500। मैंने आपको इस बाइक का रिव्यू दिया था, आज मैं आपको राइडिंग साउंड सुनाऊंगा इस बाइक का। मैंने गोप्रो भी लगा रखा है। तो गाइस इस वीडियो में ज़्यादा बोलना नहीं होता, बस आप सिर्फ साउंड सुनते हो बाइक की। तो बस ज़्यादा नहीं बोलूँगा मैं भी, बस वीडियो को लाइक कर देना अगर करा नहीं होगा, और चैनल पे नहीं होगा तो सब्सक्राइब कर देना। नाउ एंजॉय द साउंड ऑफ द बाइक। थोड़ा ना गाइस मैं आपको एक बारी थोड़ा स्लो स्पीड पे चला के दिखाता हूँ। अच्छी बना रखी है लिली। यहाँ से स्ट्रेट चलते हैं। ये ना गाइस थोड़ा ऑफ रोड सा है, तो आपको एक बार यहाँ से भी लेके चलता हूँ मैं, कैमरे की स्टेबिलिटी भी पता चल जाएगी। मतलब
कैमरे का हिसाब भी पता चल जाएगा। थोड़ा ऑफ रोड से लेके चलता हूँ। ये मीटियोर स्टेलर वाला मॉडल है शायद। मैं ना अभी यहाँ से जाके आपको एक बारी वो वाली साइड भी दिखाता हूँ, एक बारी जाके। यहाँ से एक बारी ना यू टर्न लेके दूसरी वाली साइड भी दिखाता हूँ। यहाँ से अंदर हो जाते हैं। अच्छा हाँ गाइज, ये वो पार्क है जहाँ पर इसका रिव्यू वीडियो शूट हुआ था अपनी बाइक का, इस पैक पे। तो गाइज मैं आपको पहले साउंड आइडल पे सुनाना भूल गया था, अब मैं आपको एक बार सुना देता हूँ। और गाइज़ अगर आपको ये सेम कॉन्सेप्ट की वीडियो, मतलब राइडिंग साउंड वाली वीडियो, अगर आपको शॉर्ट बॉटल साइलेंसर पे चाहिए होगी, मतलब कि जो यहाँ पर छोटे वाला साइलेंसर आता है, मिनी पंजाबी जिसको बोलते हैं, अगर आपको वो उस वाले साइलेंसर में अगर आपको राइडिंग साउंड वाली वो चाहिए वीडियो, तो आपको मेरे वीडियो पे करने होंगे 50 लाइक्स। अगर मेरी वीडियो पे 50 लाइक्स हो जाते हैं तो मैं 50 लाइक्स होते ही आपकी ये शॉर्ट बॉटल वाली वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो जल्दी से जाके लाइक कर देना, और चैनल पे न्यू के तो सब्सक्राइब तो करना ही, पता ही आप लोगों को। तो बस यहीं पे एंड करते हैं वीडियो को। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग गाइस।